गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो अब हम अपनी क्लास 10th की जो टेक्स्ट बुक है उसका चैप्टर 5 द स्नीज, जिनकी हमने पार्ट 1 और 2 में हिंदी मीनिंग कंप्लीट की है। उम्मीद है आप लोगों ने उसे समझा होगा। आज हम इसके शॉर्ट आंसर्स करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हु वाज चेरवियाकोव? चेरवियाकोव कौन थे? तो आंसर आपका है इवान चेरवियाकोव वॉज अ माइनर ऑफिशियल। इवान चेरवियाकोव एक छोटे अधिकारी थे, ठीक है ना। माइनर ऑफिशियल छोटे अधिकारी थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट वाज चेरवियाकोव डूइंग इन द ओपेरा हाउस? चेरवियाकोव ओपेरा हाउस में क्या कर रहे थे? ही वॉज वॉचिंग अ फेमस ओपेरा इन द ओपेरा हाउस। वो वॉच कर रहे हैं, यानी कि देख रहे थे फेमस ओपेरा, एक प्रसिद्ध ओपेरा, एक प्रसिद्ध नाटक को ओपेरा हाउस में, ठीक है ना। व्हाट हैपेंड इन द ओपेरा हाउस? ओपेरा हाउस में क्या हुआ? ही स्नीज्ड, है ना। चेरवियाकोव स्नीज्ड, उन्होंने छींक दिया। कहाँ पर? ओपेरा हाउस में। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाई डिड चेरवियाकोव फील असेम्ड? चेरवियाकोव को फील असेम्ड मीन्स शर्म महसूस क्यों हुई? फील असेम्ड मीन्स उन्हें शर्म महसूस क्यों हुई? ही फेल्ट असेम्ड बिकॉज ही हैड स्नीज्ड ओवर अ पर्सन सिटिंग इन फ्रंट ऑफ हिम। उनको शर्म महसूस हुई बिकॉज क्योंकि ही हैड स्नीज्ड, उन्होंने छींक दिया था, ओवर अ पर्सन एक व्यक्ति पर, सिटिंग जो कि बैठा हुआ था, इन फ्रंट ऑफ हिम उनके सामने, यानी कि एक व्यक्ति जो उनके सामने बैठा हुआ था उस पर उन्होंने छींक दिया था, इसलिए उनको शर्म महसूस हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन, हु वाज द पर्सन? वो पर्सन कौन था, वो व्यक्ति कौन था? ऑन हुम। ऑन हुम मीन्स क्या होता है? जिस पर। ऑन हुम मीन्स जिस पर, जिस पर चेरवियाकोव ने स्नीज किया था, यानी कि छींक दिया था। तो वो कौन था? अ हायर ऑफिशियल जनरल ब्रिजालोव, एक उच्च पदाधिकारी जनरल थे ब्रिजालोव। हु वॉज द पर्सन, यही वो पर्सन थे। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, व्हाट डिड चेरवियाकोव थिंक आफ्टर स्नीजिंग? छींकने के बाद चेरवियाकोव ने क्या सोचा? थिंक मीन्स क्या होता है? सोचना। आफ्टर स्नीजिंग, छींकने के बाद, चेरवियाकोव थॉट, चेरवियाकोव ने सोचा। यहाँ पर थॉट क्यों आया? क्योंकि ऊपर देखिए क्वेश्चन में थिंक लिखा हुआ है और थिंक के साथ हमें डिड दिख रहा है। तो जब हमें डिड लिखा हो यानी कि पास्ट हो तो हम वर्ब की सेकंड फॉर्म लिखते हैं आंसर में। तो थिंक की सेकंड फॉर्म थॉट। छींकने के बाद चेरवियाकोव ने सोचा दैट दो ब्रिजालोव वाज नॉट हिज चीफ, कि यद्यपि, दो मीन्स यद्यपि, दो मीन्स क्या होता है? यद्यपि ब्रिजालोव उनके अधिकारी, उनके मुख्य अधिकारी नहीं है, बट इट वाज ऑकवर्ड, लेकिन ये भद्दी बात है जो हमने उन पर मतलब छींक दिया है। एंड ही मस्ट अपोलोजाइज, और उस चीज़ के लिए उन्हें क्षमा मांगनी चाहिए। अपोलोजाइज में क्षमा मांगनी चाहिए। 7th क्वेश्चन, व्हाट डिड चेरवियाकोव्स वाइफ एडवाइज हिम? चेरवियाकोव की वाइफ ने उनको क्या सलाह दी? एडवाइस क्या दी उनको? तो शी आएगा ना, उनकी वाइफ के लिए हम शी लगाएंगे। शी एडवाइज्ड हिम दैट ही मस्ट गो, उन्होंने उनको सलाह दी कि उनको मस्ट मीन्स क्या होता है? चाहिए, लेकिन जिस काम को मैं अवश्य करने के बारे में बोलना हो, ज़रूर करें ये काम, उसके लिए हम मस्ट लगा देते हैं। शी एडवाइज्ड हिम, उन्होंने उनको सलाह दी दैट ही मस्ट गो, उन्हें जाना चाहिए, एंड अपोलोजाइज, और क्षमा मांगनी चाहिए। द जनरल है ना, जनरल से क्षमा मांगनी चाहिए। अदरवाइज, अदरवाइज मीन्स होता है नहीं तो, ठीक है ना। अदरवाइज मीन्स नहीं तो। ही वुड थिंक, वो ये सोचेंगे, दैट ही डिडंट नो, कि ये नहीं जानते हैं जो चेरवियाकोव है, इनको नहीं पता है हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी, की सोसाइटी में कैसे बिहेव करते हैं। व्हाट डिड चेरवियाकोव्स वाइफ एडवाइज हिम? चेरवियाकोव की वाइफ ने क्या एडवाइस दी? शी एडवाइज्ड हिम दैट ही मस्ट गो एंड अपोलोजाइज द जनरल, अदरवाइज ही वुड थिंक दैट ही डिडंट नो हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी। ओके, थैंक यू। तो अपने ये जो शॉर्ट आंसर से कंप्लीट होते हैं, इनको लर्न कीजिएगा और कॉपी में लिखिएगा। ओके, बाय, स्टे होम, स्टे सेफ।